एक बंदा उधर, लेकिन ठीक है यहाँ से इधर आ। Maju, maju, hadi beraber.
रोज एक प्याला कर देना। लाला 250 वाला ही मेरा। ठीक है भैया, थोड़ा ऐसा कर दो जल्दी। भैया सही डॉट मेहरबानी। ठीक है 250 का पैक यार थोड़ा मुंडा बैठो सही मुंडा आगे करेगा बैठो यार बदलना चाहिए ये तो है लोग चेंज है 250 वाला लगा दो 250 वाले ले चालू कुछ होगा का मुझे क्यों ले आके और क्या करें यार 300 वाला 250 वाला सबसे वाला सही है दो 700 तरी बिल्कुल नहीं डाला ठीक है तरी तो बना है इसको अपना चैनल पे बता
ये चक्कर ला गया ये दे रही मैं चक्कर ला गया अपना दोस्त ये क्षमा जा करी नहीं पानी करी नहीं पानी साढ़े 600 का और का दे कितने का लेकिन उसको साइड आनी यार 1000 रुपये पूरी कर दो अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है? अच्छा, हमने दूसरी बार आए हैं तो माशाल्लाह हमेशा ही आपके पास बहुत रश रहता है। कितनी देर हो गई आपको ये काम करते हुए? ये 60 साल हो गए इस अड्डे को लगे 60 साल 60 साल हो गए। और देसी मुर्गे से बेचते हैं? हाँ, ये देसी मुर्गा लगेगा गर्मी सर्दी मगरब भी टाइम आते हैं रात को 11-12 बजे। और क्या रेट के हैं आपके? रेट हमारा 250 से शुरू होता है, 250, 300, 500 जो होता है ना। मुझे 700 वाला प्याला, इसके साथ लेग और थाई की बोटी होती है। जो 250 वाला होता है ये सबसे छोटा प्याला होता है विंग्स वाला। 300 में सीना या थाई दोनों बोटियाँ होती हैं। मतलब या सीना डलवाओ या थाई डलवाओ, ये 300 का प्याला है। और ये ओरिजिनल देसी मुर्गा होता है? हाँ, ये और टाइमिंग आपकी है सुबह मगरिब से शाम 10:30? हाँ, मगरिब से आते हैं, रात को 10-11 बजे तक होते हैं। लोकेशन लोकेशन देखिए ये ग्वाल मंडी ग्वाल में। ग्वाल मंडी तरीके बघा सूर्या